एक बार की बात है, गर्मी का मौसम था, सूरज आग बरसा रहा था। एक कौवा बहुत प्यासा था। वो इधर उधर उड़ता रहा, लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। थक हार कर कौवा एक पेड़ की टहनी पर बैठ गया। उसकी सांस तेज चल रही थी। तभी उसने नीचे देखा, एक मिट्टी का घड़ा जिसमें थोड़ा सा पानी था, लेकिन पानी बहुत नीचे था। कौवे ने चोंच डालने की कोशिश की, पर पानी तक उसकी चोंच नहीं पहुंची। वो उदास हो गया। उसी पेड़ पर बैठी थी एक नन्ही चिड़िया। उसने कौवे की हालत देखी और बोली, कौवा भैया, हिम्मत मत हारो, मिलकर कुछ सोचते हैं। कौवा बोला, मैं बहुत प्यासा हूं, लेकिन पानी बहुत नीचे है। नन्ही चिड़िया थोड़ी देर सोच में पड़ गई। फिर उसकी आंखें चमक उठीं। उसने कहा, अगर हम घड़े में छोटे छोटे कंकड़ डालें तो पानी ऊपर आ जाएगा। कौवे को बात समझ आ गई। दोनों पास से कंकड़ लाने लगे। एक एक करके कंकड़ घड़े में डालते गए। धीरे धीरे पानी ऊपर आने लगा और थोड़ी देर में पानी कौवे की चोंच तक पहुंच गया। कौवे ने जी भर कर पानी पिया। अब वो खुश था। कौवे ने नन्ही चिड़िया से कहा, आज तुमने मेरी जान बचा ली। समझदारी उम्र से नहीं, सोच से आती है। नन्ही चिड़िया मुस्कुराई